the haunted Zone X. गुफा के अंदर घुप अंधेरा था। एक पल के लिए सांस तक रुक जाए ऐसा सन्नाटा। मोंटी बेहोश पड़ा था और भ्रम राक्षस उसे घसीटते हुए गुफा के सबसे अंदर ले जा रहा था, जहां चारों तरफ हड्डियां और पुराने कंकाल बिखरे पड़े थे। उसी समय गांव में हलचल मच चुकी थी। पिंकी, चिंकी और सनी ने देखा कि मोंटी कहीं नहीं है। तभी उनके मम्मी पापा को शक हुआ और जैसे ही पता चला कि मोंटी जंगल की तरफ गया था, सबके पैरों तले जमीन खिसक गई। उसी वक्त मोंटी के पापा और मम्मी शहर से वापस लौटते हैं। जैसे ही उन्हें यह खबर मिलती है, मोंटी के पापा गुस्से और डर से कांप उठते हैं। तुमने उसे अकेले कैसे जाने दिया? उनकी आवाज में गुस्सा था, लेकिन उससे भी ज्यादा डर। घर का माहौल पूरी तरह तनाव से भर गया। पिंकी के पापा धीरे से कहते हैं, हमें नहीं पता था वो ऐसा करेगा। लेकिन मोंटी के पापा की आंखों में सिर्फ एक ही चीज थी, डर और पछतावा। उधर गुफा के अंदर मोंटी धीरे धीरे होश में आता है। उसके सामने आग की लपटों के बीच भ्रमराक्षस बैठा था। उसकी आंखें अंगारों की तरह जल रही थीं। वो गहरी और डरावनी आवाज में कहता है, तुम जैसे लालची बच्चे ही मेरे सबसे पसंदीदा शिकार होते हैं। मोंटी डर जाता है, उसका शरीर कांपने लगता है। लेकिन तभी उसे अपने पिता की बातें याद आती हैं। हिम्मत कभी मत हारना, चाहे हालात कैसे भी हों। मोंटी गहरी सांस लेता है और धीरे धीरे इधर उधर नजर दौड़ाता है। तभी उसकी नजर गुफा की दीवार के पास पड़े एक पुराने त्रिशूल पर पड़ती है। उस पर सूखा हुआ खून लगा था और उसके आसपास कुछ अजीब से चिन्ह बने हुए थे। भ्रमराक्षस धीरे धीरे उसकी तरफ बढ़ता है। उसकी आवाज और भारी हो जाती है, अब तुम्हारा अंत करीब है। मोंटी का दिल जोर जोर से धड़क रहा था। हर धड़कन जैसे कानों में गूंज रही थी। लेकिन इस बार वो भागता नहीं, वो हिम्मत जुटाता है और अचानक पूरी ताकत से उस त्रिशूल को उठा लेता है। एक जोरदार चीख गूंजती है, गुफा हिलने लगती है, पत्थर टूटने लगते हैं और भ्रमराक्षस जलकर राख होने लगता है। कुछ ही पलों में सब शांत हो जाता है। मोंटी थका हुआ, डरा हुआ, लेकिन जिंदा, वो धीरे धीरे गुफा से बाहर निकलता है, जहां बाहर उसके पापा उसे ढूंढते हुए पहुंच चुके होते हैं। जैसे ही वो मोंटी को देखते हैं, वो दौड़कर उसे कसकर गले लगा लेते हैं। मोंटी की आंखों में आंसू थे, लेकिन इस बार डर के नहीं, हिम्मत के। Like and subscribe.